हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बनाने वाले हैं मक्खन बड़े। मक्खन बड़े बनाने के लिए हमें चाहिए मैदा, दही, इलायची पाउडर, बेकिंग पाउडर, घी और शक्कर। सबसे पहले हम मैदा लेंगे, उसमें दही डालेंगे, और बेकिंग सोडा, घी, में घी डालेंगे, जैसे मिला के और सन लेंगे। इसका डो तैयार कर लेंगे। ये अपना मैदा का डो तैयार हो गया है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए 5-10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं, जिससे चाशनी बनाएंगे। एक कढ़ाई चढ़ाएंगे, फिर उसमें एक कटोरी शक्कर डालेंगे और आधा कटोरी पानी। शक्कर का आधा पानी लेना है हमें। इसको हमें जब तक कि इसमें पानी आए चलाते रहना है। ये अपनी चाशनी बन रही है। अब अपने को इसमें इलायची पाउडर डालना है। हमें यूँ करके देखना है, ये टपकने लगे मतलब चाशनी बन गई है। अब इसको बंद कर देना। मक्खन बड़े बनाने के लिए हम कढ़ाई में घी लेंगे और इसे गरम करेंगे। जब तक घी गरम हो रहा है, हम इसके डो से बड़े बना लेंगे। सारे बड़े हमने बना लिए हैं ऐसे एक एक करके, और हमारा घी भी गरम हो चुका है। अब इसमें हमें एक एक करके देखो डालना है। हमारे मक्खन बड़े देखो सिक रहे हैं, तरफ से थोड़े थोड़े से ब्राउन हो गए हैं। इन्हें हल्के हाथ से धीरे से पलटना है और बिल्कुल मध्यम आंच पे ही सेकना है। हमारे मक्खन बड़े बनके तैयार हो गए। देखिए ये कितने अच्छे ब्राउन ब्राउन से हो गए हैं। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। हमारे मक्खन बड़े और चाशनी बनके तैयार हो गई है। अब हम इन मक्खन बड़ों को चाशनी में डालेंगे। चाशनी में डाल लेंगे अच्छे से मिक्स। अब ये मक्खन बड़े के ऊपर चाशनी अच्छे से फैला देंगे और इनको 5 मिनट के लिए रख देंगे। हमारे मक्खन बड़े बनके तैयार हो गए हैं। अब ये इन्हें आप पिस्ता और बादाम से कर सजा सकते हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियोस मिलती रहे। थैंक यू।